आज हम एक कंप्लीट और साइक्लिक पार्थेनोजेनेसिस से शुरुआत करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन की थी पार्थेनोजेनेसिस की, तो उसमें हमने कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस को भी डिस्कस किया था नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस के अंदर। तो नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस का सेकंड एग्जांपल है हमारे पास इनकम्प्लीट और साइक्लिक पार्थेनोजेनेसिस। व्हाट इज इनकम्प्लीट पार्थेनोजेनेसिस? इन दिस पार्थेनोजेनेसिस ड्यूरिंग द लाइफ साइकिल ऑफ ऑर्गेनिज्म ओनली पार्थेनोजेनेसिस डज नॉट अकर। Along with parthenogenesis, sexual reproduction also occur. That's why it is also called as incomplete. While cyclic name is given due to another reason, that is because of aphid example, this example. So first of all, we need to discuss what are the example of incomplete parthenogenesis. There are total four example of parthenogenesis, incomplete parthenogenesis. First is honeybee, second is aphid, third is wasp, fourth is turkey bird. So in honeybee, the parthenogenesis, incomplete parthenogenesis, is also called as haploid parthenogenesis because the male drone is formed due to parthenogenesis and that male will be haploid. And what is the meaning of erinotoxy? During this parthenogenesis, the unfertilized egg directly form the haploid male. That's why this is erinotoxy means male birth. So in this parthenogenesis, male birth occur. So let's see the life cycle of honeybee. This is a drone, and drone undergo mitosis because it is already haploid. It undergo mitosis to produce sperm, and here cone female is diploid. Basically, it undergo meiosis to produce the egg. Egg is haploid, and egg fuses with sperm to produce zygote. And when zygote develop into the female which feed on the royal jelly will become fertile queen female, while which don't feed on the royal jelly will become worker sterile female. So this is how female is formed in the life cycle of honeybee. Here sexual reproduction occurs. But here, the unfertilized haploid egg directly form the male drone. So that's why it is called as haploid parthenogenesis. So this is how honeybee show the haploid parthenogenesis. But why cyclic name is given to incomplete parthenogenesis? Due to aphid. In aphid life cycle, parthenogenesis occur in a cycle. And this parthenogenesis is called as diploid parthenogenesis. So what actually happened in the life cycle of aphid? First of all, हमें ये देखना है यहाँ पे कि इसकी life cycle में शुरुआत होती है कि spring season जब आता है, spring season के अंदर जो aphid के egg हैं, वो किसमें develop हो जाते हैं? Female. Aphid के जो egg हैं, वो female में develop हो जाते हैं. आप देख सकते हैं यहाँ पे female बन रही है. और after that, female बनने के बाद फीमेल आफ्टर फीमेल बनती रहती है। आप देख रहे हैं यहाँ पे फीमेल से फीमेल बन रही है और ये फीमेल डिप्लॉयड है यहाँ पे और ये फीमेल से क्या बन रही है? फीमेल बन रही है। पर ये फीमेल बनी कैसे? आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एग मियोसिस से नहीं बना, जो एग डिप्लॉयड रह गया और उस डिप्लॉयड एग से डायरेक्टली अगर फीमेल बन रहा है तो इसे क्या बोलेंगे? डिप्लॉयड पार्थेनोजेनेसिस। दैट्स व्हाट इज कॉल्ड एज डिप्लॉयड पार्थेनोजेनेसिस। अब ये फीमेल बन रही है यहाँ पे, ये फीमेल फिर से पार्थेनोजेनेसिस करती है और फिर से एक डिप्लॉयड फीमेल बनाती है। ऐसा वो कम से कम 10 जनरेशन तक प्रोड्यूस करती रहती है और ये सब कब हो रहा है? स्प्रिंग सीजन के अंदर। स्प्रिंग सीजन के अंदर क्या होता है कि जो आपका अनफर्टिलाइज एग है जो कि डिप्लॉयड है, वो डिप्लॉयड एग क्या बनाता है? डायरेक्टली फीमेल। और वो फीमेल फर्दर फीमेल्स बनाती है ड्यू टू पार्थेनोजेनेसिस। अप टू 10 जनरेशन तक ऐसा होता है कि वो फीमेल आफ्टर फीमेल बनाती रहती है। फिर उसके बाद क्या होता है? समर सीजन के एंड तक ये सब चलता रहता है, पार्थेनोजेनेसिस होती रहती है, फीमेल आफ्टर फीमेल बनती रहती है समर सीजन के एंड तक। और जैसे ही समर के एंड पे हम आते हैं, समर के एंड पे जैसे ही पहुंच जाते हैं, समर के एंड पे क्या होता है कि जो फीमेल है वो कुछ मेल और फीमेल, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फीमेल जो है, ये जो फीमेल है
ये मेल और फीमेल बना रही है ड्यू टू पार्थेनोजेनेसिस। तो यहां पे फिर से पार्थेनोजेनेसिस हो रहा है। अभी तक ये फीमेल क्या कर रही थी, सिर्फ फीमेल बना रही थी, बट अब ये फीमेल समर सीजन के एंड में क्या करेगी, मेल भी बनाएगी और फीमेल भी बनाएगी पार्थेनोजेनेसिस। ठीक है, अब जैसे ही समर सीजन के एंड में ऐसा हो जाता है तो अब ये मेल और फीमेल क्या प्रोड्यूस करेंगे, एग, एग और स्पर्म। तो ये एग और स्पर्म फ्यूज करके क्या बनाएंगे, फर्टिलाइज जायगोट। और ये फर्टिलाइज जायगोट जो है स्प्रिंग में, विंटर में ये जाएंगे और विंटर में तो ये एग बन चुका है, ये फर्टिलाइज है, ये जायगोट है। और जैसे ही स्प्रिंग सीजन आगे आएगा तो ये एग हैच कब करेगा, दिस एग हैच, दिस फर्टिलाइज एग विल हैच इन नेक्स्ट स्प्रिंग सीजन एंड अगेन फॉर्म द फीमेल। और ये फीमेल आप देख सकते हैं, ये फीमेल, कुछ फीमेल यहाँ पे सेक्सुअली भी बनती हैं और कुछ फीमेल यहाँ पे ए सेक्सुअली पार्थेनोजेनेसिस से बनती है। तो कुछ फीमेल क्योंकि डिप्लॉयड एग से बनती है, डिप्लॉयड एग मतलब जो अनफर्टिलाइज डिप्लॉयड एग था उससे डायरेक्टली बनती है, तो इसीलिए इस पार्थेनोजेनेसिस को डिप्लॉयड पार्थेनोजेनेसिस भी कहा जाता है। बट क्योंकि ये सारा पार्थेनोजेनेसिस एक साइकिल में चल रहा है, एक साइकिल ऑफ सीजन्स, क्योंकि आप देख सकते हैं पहले स्प्रिंग सीजन से शुरुआत होगी, फिर समर सीजन पे आया, फिर समर के बाद विंटर सीजन आया, फिर अगेन स्प्रिंग आया। तो ये पूरे एक साइकिल में चल रहा है, साइकिल ऑफ सीजन्स के अंदर ये पूरी पार्थेनोजेनेसिस चल रही है। और इस पूरे साइकिल के अंदर पार्थेनोजेनेसिस कहाँ कहाँ हो रही है, स्प्रिंग और समर के अंदर और समर के एंड पे। ठीक है, और जब ये थोड़ा सा जब ये यहाँ पे समर समर के एंड में जो आते हैं, तो समर के एंड में ये फीमेल जो बन रही है ये डिप्लॉयड एग बना के डायरेक्टली क्या बनाती है, एसेक्सुअल फीमेल। तो बाकी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप देख रहे हैं समर सीजन के बाद चलता है यहाँ पे, तो यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी हो रही है और साथ में पार्थेनोजेनेसिस भी हो रही है। तो इनकम्प्लीट तो हम उसको कहेंगे नहीं, चारों एग्जांपल को हम इनकम्प्लीट कहेंगे, बट साइक्लिक जो वर्ड है वो यूज किया गया ड्यू टू एफिड। एफिड में फीमेल बन रही है ड्यू टू डिप्लॉयड पार्थेनोजेनेसिस, बिकॉज फीमेल इज डिप्लॉयड है, एंड दिस पार्थेनोजेनेसिस अकर इन ए साइकिल, साइकिल ऑफ सीजंस, दैट्स व्हाई इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज साइक्लिक पार्थेनोजेनेसिस। The last example, third example is wasp. In wasp, some of the generation also showing the parthenogenesis, but they also showing the sexual reproduction also. So it is also an example of incomplete. And the last example is turkey bird. In turkey bird, 40% male is produced due to parthenogenesis. 40% male is produced due to parthenogenesis. Rest of the 60% male. Rest of the 60% male and all female produce due to sexual reproduction. So only 40% male is produced due to parthenogenesis and 60% male and all female produce due to sexual reproduction. These are the four examples of incomplete cyclic parthenogenesis. So let's attempt a question. आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन हमने यहाँ लिख के दिया है। Drone in colony of honeybee. Originates by, कि जो ड्रोन बनता है, अभी आपने पढ़ा है जो ड्रोन बन रहा है यहाँ पे हनी बी कॉलोनी के अंदर, ये कैसे बनता है, थैलोटॉकी से, एरिनोटॉकी से, साइक्लिक पार्थेनोजेनेसिस से, डिप्लॉयड पार्थेनोजेनेसिस से। तो आप देख सकते हैं कि व्हाट इज थैलोटॉकी, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि हमने कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस पढ़ा, हमने उसमें पढ़ा था कि जो वॉल लिजर्ड है, सॉरी जो कॉकोजिन लिजर्ड है और जो हमारी विप टेल लिजर्ड है, वो फीमेल आफ्टर फीमेल बनाती रहती है, देर इज नो मेल, मेल उनकी जनरेशन में बनता ही नहीं है, फीमेल से फीमेल बनती है थ्रू कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस। तो इसका मतलब व्हाट इज द मीनिंग ऑफ थायलोटॉकी, थायलो मींस फीमेल, टॉकी मींस बर्थ, फीमेल बर्थ, द पार्थेनोजेनेसिस इन विच ओनली फीमेल इज प्रोड्यूस ड्यू टू पार्थेनोजेनेसिस दैट इज कॉल्ड एज थायलोटॉकी। तो थायलोटॉकी इसका आंसर नहीं हो सकता क्योंकि ड्रोन जो है वो मेल है, तो डेफिनेटली इसका आंसर क्या होना चाहिए, एरिनोटॉकी होना चाहिए, क्योंकि एरिनोटॉकी का मतलब क्या होता है, मेल बर्थ। साइक्लिक इससे एग्जांपल क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि साइक्लिक जो वर्ड है वो हम हनी बी के अंदर यूज नहीं करते हैं, वो हम यूज करते हैं एफिड के अंदर, और डिप्लॉयड पार्थेनोजेनेसिस भी वर्ड हम कहाँ यूज करते हैं, एफिड के अंदर। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे एमसीक्यूज में ये पूछा हुआ है, दिस इज वेरी गुड क्वेश्चन। ठीक है, तो इसी तरह से मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको कुछ क्वेश्चन पूछूंगा रिगार्डिंग इनकम्प्लीट पार्थेनोजेनेसिस, एंड इन द नेक्स्ट वीडियो we will discuss the last topic of parthenogenesis, natural parthenogenesis, that will be pedogenetic
कार्सिनोजेनेसिस। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी आप जरूर बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर रहेगा, एंड स्टे सेफ इन योर होम। ठीक है।